तो आज मैं अपने स्ट्रीट डॉग को हॉस्पिटल में लेकर गया था क्योंकि इसकी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई थी और मुझे अर्जेंट इसको हॉस्पिटल में लेकर जाना पड़ा। और जब मैं वापस आया तो मुझे रात हो गई थी और मैं और मेरा डॉगी अपने गार्डन में आए और सभी प्लांट्स को पानी दे रहे थे। और गाइज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं अपना ऐसा गार्डन बनाना चाहता हूँ ना, जहाँ पे सभी तरह के प्लांट्स, पौधे और पेड़ हों और मैं उसको एक अर्बन जंगल में कन्वर्ट करना चाहता हूँ। और ऐसा सब कुछ करने में इसकी मदद तो मेरी आप ही करोगे। आप मुझे मेरा सही गलत बताना और ये सारा मेरे लिए फिर पॉसिबल होगा। तो ये सारे मेरे आज के प्लान हैं। आगे के लिए हैप्पी गार्डनिंग, स्टे ट्यून्ड।